सर्दियों में बीमारियों से दूर रहना चाहते हो तो दिन में ये 1 पीस खा लीजिए। कढ़ाई में अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट रोस्ट कर लीजिए, जैसे कि कच्ची मूंगफली, मखाने, नारियल काट के रोस्ट कर लीजिए, भुने हुए चने ले लीजिए या फिर आप काजू बादाम कुछ भी ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। और जब ठंडे हो जाए तो पीस के पाउडर बना लीजिए। थाली को घी लगा के चिकना कर लीजिए या फिर इसमें ओडी का इको बेक कुकिंग सर्कल पेपर लगा लीजिए। कढ़ाई में 2 चम्मच घी डालिए और 800 ग्राम गुड़ डाल के 2 चम्मच पानी डाल के मेल्ट कर लीजिए। जैसे ही गुड़ मेल्ट होगा 2 चम्मच खसखस डालिए, 1 चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, 1 चम्मच इलायची पाउडर, 1 चम्मच सूंठ पाउडर, 2 चम्मच सफेद वाले तिल डाल के मिलाइए और ये पाउडर डाल के मिक्स कर दीजिए। जब इस तरह हो जाए तो थाली में सेट कीजिए और 10 मिनट बाद इसके पीस काट लीजिए। बहुत ही हेल्दी गुड़ पाक बन के तैयार हो जाएगा।